अस्सलाम वालेकुम। तो ये है जी दालचीनी, मोटी इलायची और सौंफ और गुड़, ठीक है। और साथ हमने 2 गिलास पानी है, ठीक है। इसके साथ हमारे ये 2 गिलास पानी है। तो 2 गिलास पानी को इतना हमने पकाना है इन चीज़ों के साथ कि ये एक गिलास पानी का रह जाए, ठीक है। और ये आपके बच्चों के लिए और बड़ों के लिए, ज़ुकाम सर्दी वगैरह के लिए ये बेहतरीन है। ये आपके बच्चे भी बहुत खुशी खुशी और मज़े से पिएंगे। तो आजकल गला ख़राब, ज़ुकाम है, सर्दी बहुत है, ये सर्दी का बहुत अच्छा तोड़ है। तो आप रोज़ाना एक एक कप जो है ना अपने बच्चों को पिलाएं, तो देखें फिर इसका क्या जादू है। सौंफ को डाल दिया, ये सारे मैंने जो है ना चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता डाल दी हैं। सौंफ डाल दी है, उसके बाद मैंने जो है ना गुड़ डाला है, ये देखें गुड़ भी डाल दिया है। आप इसके गुड़ ना भी डालें ना तो इसमें हनी मिला सकती हैं, लेकिन अगर आपके पास गुड़ भी है तो गुड़ भी डाल सकते हैं। ये मोटी इलायची मैंने डाल दी है, जो गरम मसाले के अंदर वो जो मोटी इलायची दालचीनी होती है वो ये देखें ये दालचीनी का एक पीस डाल दिया। तो इसी तरह हमने जो घर में चीज़ें पड़ी हुई हैं ना वो ही बस डालनी है, ठीक है, और कुछ भी नहीं। अब इसको इतना हमने पकाना है कि बहुत अच्छे से इसको हमने पकाना है कि ये 1 गिलास पानी रह जाए। ये देखें हमने इसको पका लिया है। अब इसको कप में हम करेंगे, ठीक है। ये देखें और बहुत मज़े का बनता है। घर में बच्चों को पिलाएं, बड़ों को पिलाएं, और बहुत ज़बरदस्त है। ना इतने पैसे लगेंगे आपके, ना कुछ भी।